आज हम जिस टॉपिक पे बात कर रहे हैं व्यूअर्स, वो है खांसी। सिर्फ 2 चीज़ों के इस्तेमाल से आपकी बलगमी खांसी हो या खुश खांसी हमेशा के लिए आपसे इंशाअल्लाह ताला दूर होती चली जाएगी। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अर्शी क्लिनिक के प्लेटफॉर्म से प्रोग्राम अदाब सेहत के साथ आपकी खिदमत में एक बार फिर से हाजिर हैं। उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग अपनी सेहत का बेहतरीन अंदाज में ख्याल रख रहे होंगे और अपने साथ साथ अपने गिरदनवाह के लोगों को भी अच्छी एडवाइसेस दे रहे होंगे। व्यूअर्स, आप सभी जानते हैं कि इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए हमारा हमेशा ये मकसद रहा है कि आपको ऐसी रेमेडीज़, ऐसे नुस्खाजात बयान किए जाएँ, बताए जाएँ, जिनके इस्तेमाल से आपको अपनी सेहत को लेकर आगे चलने में आसानी रहे। आज हम जिस टॉपिक पे बात कर रहे हैं व्यूअर्स, वो है खांसी। खांसी चाहे बलगमी हो या खुश खांसी, आज हम आपको एक ऐसा नहायत ही आसान नुस्खा बताने जा रहे हैं कि जिसके इस्तेमाल से आपकी खांसी दिनों में ख़त्म हो जाएगी। जी हाँ व्यूअर्स, चंद ही दिनों में आपकी बलगमी खांसी हो या आपकी खुश खांसी, फौरी तौर पर चंद एक दिन में आप इससे छुटकारा पाने में कामयाब होंगे। लेकिन व्यूअर्स, इस नुस्खे को जानने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ मत भूलिएगा, ताकि हेल्थ से रिलेटेड जितनी भी अपडेट्स हैं वो बर वक्त आप तक पहुँचती रहें और आप और आपके चाहने वाले उससे बेहतरीन अंदाज में फ़ायदा हासिल कर सकें। व्यूअर्स, अब आपने करना क्या, बहुत ही आसान नुस्खा है जिसमें सिर्फ और सिर्फ आपको 2 चीज़ें चाहिए। जी हाँ व्यूअर्स, सिर्फ 2 चीज़ों के इस्तेमाल से आपकी बलगमी खांसी हो या खुश खांसी हमेशा के लिए आपसे इंशाअल्लाह ताला दूर होती चली जाएगी। अब आपने व्यूअर्स करना है क्या, आपने लेना सबसे पहले 1 पाव गुड़। 1 पाव गुड़ ले लें, उसे अच्छी तरह से पीस लें। जी हाँ व्यूअर्स, 1 पाव गुड़ को आप पीस लें, पीस के उसका पाउडर कर लें। जब वो मुकम्मल तौर पर पाउडर हो जाए, फिर इसके अंदर व्यूअर्स थोड़ी सी हल्दी ऐड करें। हल्दी की क्वांटिटी क्या है, जब 1 पाव आपने गुड़ लिया तो 50 ग्राम आपने हल्दी लेनी है। जी हाँ व्यूअर्स, 50 ग्राम हल्दी और 1 पाव गुड़। अब व्यूअर्स, इन दोनों को मिक्स करके आपने हस्बे ज़रूरत बहुत ही कम मिकदार में खालिस शहद ऐड करना है, क्योंकि जब आप शहद खालिस ऐड करेंगे तभी जाकर ये गोली की शक्ल अख्तियार कर सकेगी। आप इसकी छोटी छोटी सी इस पाउडर की टैबलेट्स बना लें। जब इसकी आप टैबलेट्स बना लेंगे तो व्यूअर्स, सुबह और शाम 2 टैबलेट्स डेली बेसिस पे आप इस्तेमाल करना शुरू करें। पहले चंद दिन से मुराद है 3 से 5 दिन। जब 3 से 5 दिन आप 2 टैबलेट सुबह 2 टैबलेट शाम को इस्तेमाल करेंगे, आपको महसूस होगा कि आपकी खांसी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होती जा रही है। लेकिन व्यूअर्स, अगर आप समझें कि 5 दिन इस्तेमाल करने के बाद अभी आप मुकम्मल तौर पर सेहतयाब नहीं हुए, तो 5 दिन, 3 से 5 दिन जो आपने 2 टैबलेट सुबह 2 टैबलेट शाम को इस्तेमाल की थी, इनकी मिकदार सिर्फ 2 टैबलेट्स वंस अ डे कर दें, यानी कि दिन में 1 दफ़ा 2 गोलियां आप इस्तेमाल करनी शुरू करें। गुड़ और ये जो आपने तैयार की है शहद के साथ हल्दी मिला के टैबलेट। जी हाँ व्यूअर्स, इसका इस्तेमाल आपको इंशाअल्लाह ताला आपकी बलगमी और खुश खांसी से निजात दिलाने में नहायत ही कारसाज रहेगा। उम्मीद करता हूँ व्यूअर्स कि आज के इस प्रोग्राम में आपको जो बहुत ही आसान नुस्खा खांसी से जान छुड़वाने के लिए बताया गया, इसे आप इस्तेमाल करके अपनी सेहत को कायम रखने में इंशाअल्लाह ताला कामयाब रहेंगे। हेल्थ रिलेटेड टॉपिक से किसी भी किस्म की आपके कोई भी सवालात हों, आप हमें इनबॉक्स भी कर सकते हैं। इवन दो इस टॉपिक से रिलेटेड भी आपके कोई भी क्वेश्चन हैं, आप हमें इनबॉक्स या ईमेल कर सकते हैं। अगले प्रोग्राम तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। फ़ी अमान अल्लाह।